आज हमारे पास आया है महिंद्रा थार BS6 का E.C.M। ये फुल डेड है, इसमें चेक लाइट भी नहीं आ रही है और ना ही ये स्कैन हो रहा है। गाड़ी में कस्टमर से बैटरी वायर गलत लग गए थे। ये हमारे पास रिपेयर होने के लिए आया है। हमने इसे चेक कर लिया है। इसका MCU शॉर्ट है। हम इसमें MCU चेंज कर रहे हैं